क्या आप जानते हैं हमारे पृथ्वी पर एक जगह है बिल्कुल अकेली। अरे हाँ, हम बात कर रहे हैं पॉइंट नीमो की। ये वो जगह है जो किसी भी जमीन से सबसे दूर है। और अभी कुछ टाइम पहले यहाँ कुछ अजीब सी आवाजें सुनी गई हैं जिनको ब्लूप्स कह रहे हैं। पॉइंट नीमो के सबसे नजदीक जमीन एंटार्क्टिका 2688 किलोमीटर दूर है। और अगर आपको इंसान ढूंढने हैं तो आपको चिले जाना पड़ेगा जो यहाँ से 3334 किलोमीटर दूर है। तो सोचो, इतनी दूर जगह पर ये अजीब आवाजें कहां से आ रही हैं? साइंटिस्ट लोग सोच रहे हैं कि ये आवाजें किसी बड़े से समुद्री जानवर की हो सकती हैं या हो सकता है कोई सीक्रेट सबमरीन हो। इस बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? चलो इस राज को समझने के लिए और जानकारी इकट्ठा करते हैं। इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।